हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे इस नए ब्लॉग में। तो गाइस मार्केट में अपना काम हम कर रहे थे। अब धूप हो रही है ज़्यादा, तो थोड़ा आराम करते हैं, थोड़ा पानी वानी पी के फिर चलते हैं आगे के लिए। तो बने रहे ब्लॉग में। गाइस मार्केट से वापस आ रहे थे। अब बढ़िया दोपहरी हो रही है, दिखाता हूँ आपको बैक कैमरे से। पीछे 12 भी चल रही है गाइस। ये देखिए गाइस, गाइस गर्मी लग रही थी भाई, हमने तो भैया जूते उत्ते अपने काट दिए हैं और अपना इसमें घुस गया भैया पानी में। और क्या भैया, ठंड आ गई बढ़िया एकदम। ये देखिए गाइस, पीछे का नज़ारा जबरदस्त है एकदम। ओ भाई साहब,